क्या तुमने सोचा कुछ लोग सोते समय खराटे क्यों लेते हैं? ना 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 भाई, तेरी बात नहीं कर रहा, ना ना ना। देखो, नॉर्मली जब हम लोग सांस लेते हैं तो हवा हमारी नाक से या मुंह से अंदर तक जाती है। होता क्या है, जब हम लोग जगे होते हैं तो हमारे शरीर का हर एक मसल अच्छे से काम कर रहा होता है, कोई भी रिलैक्स कंडीशन में नहीं होता। लेकिन जब हम लोग सोते हैं तो हर एक मसल हमारे रिलैक्स कंडीशन में पहुंच जाती है। अब गले की भी मसल्स रिलैक्स होती हैं, तो इसी की वजह से जहां से हवा जाती है वो जगह थोड़ी सी सिकुड़ जाएगी। अब होगा क्या, जब वो हवा अंदर आएगी तो वो जगह कम होने की वजह से प्रेशर बनाएगी और बस जनरेटर चालू हो गया और तुम शुरू हो गए।